भैया कितना चलिए एक बार गाड़ी घुसाइए, देखते हैं पावर है कि नहीं है। ठीक है। देख सकते हैं गाइस, भैया गाड़ी को घुसा दिए मेरे कहने पे। देख सकते हैं गाइस भैया कितना फास्ट में गाड़ी घुमा रहे हैं। खेत में जोता हुआ खेत है, देख सकते हैं। बस बस हो गया, घुमाइए घुमाइए। देख सकते हैं भाई कितना पावर है 150 सीसी में। 150 सीसी का पल्सर है।